الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كلامه المجيد بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم. رمضان المبارک کا مہینہ الحمدللہ شروع ہوا ہے اور تقریباً اس کا ایک تہائی حصہ جو ہے وہ ہم سے رخصت بھی ہو چکا ہے. رمضان کے مہینے کی برکتیں اور رحمتیں مسلسل برس رہی ہیں. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس رمضان کے مہینے میں اس کی برکتیں حاصل کر سکیں اور اپنی تربیت اور اپنے نفس کی اصلاح اور اپنی خرابیوں کو اس مہینے کے اندر دور کر سکیں، جو اس مہینے کا ایک مقصد ہے. رمضان کے بعد رمضان کا جو اصل امتحان ہے، جو روزے کا اثر ہے کہ آپ نے روزہ رکھا اور روزہ رکھنے کے بعد اس کا جو اثر ہے وہ آپ کی طبیعت پہ ظاہر ہوا یا نہ ہوا، یا اس کے ظاہر ہونے کی علامت کیا ہے، اس کے حوالے سے آج کی پہلی آیت جو ہے آیت نمبر 188، اس میں ایک ہدایت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے روزے کے مضمون کے فوری بعد. اور باقی جو آج انشاءاللہ ہم آیات پڑھیں گے اس کے اندر سب سے پہلے جو ہے وہ رشوت اور حرام مال کی ممانعت ہے. اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے حرام مال کھانے سے. چاند سے تاریخوں کا جو تعین ہوتا ہے اس کے حوالے سے اللہ نے ہدایات نازل فرمائی ہیں. حج کے آداب کا ذکر ہوا ہے، قتال کے احکام آئیں گے، اور فتنہ جو ہے اس کا مفہوم اور اس کے حوالے سے اللہ کا جو حکم ہے مسلمانوں کے لیے، یہ موضوعات انشاءاللہ آج ہم ان پر بات کریں گے. سب سے پہلے شروع کرتے ہیں آیت نمبر 188 سے. آج کی جو آیت نمبر 188 ہے، اس سے پہلے آیت نمبر 183 سے آیت نمبر 187 تک 183-187 یہ ساری جو آیات تھیں یہ روزے کے احکام کے اوپر تھیں، روزے کی فرضیت، رمضان کا مہینہ، رمضان میں قرآن کا نزول، بیمار اور مسافر کو اجازت ہے کہ وہ رمضان کے مہینے میں روزے نہ رکھ سکے تو بعد میں پورے کر لے. اس کے بعد پھر دعا کی آیت آئی تھی کہ رمضان دعا کا مہینہ ہے، توبہ کا مہینہ ہے، اور اللہ نے اپنی قربت کا احساس دلایا کہ جب بھی تم اللہ کو پکارو گے اللہ کو اپنے قریب پاؤ گے. اور پھر اس کے بعد روزے کے بعض احکامات، روزہ کب شروع کرنا ہے، کب ختم کرنا ہے، روزے کی رات کے کیا احکامات ہیں، یہ سارے تفصیل کے ساتھ ہم نے گزشتہ آیات کے اندر پڑھے ہیں. اب وہ روزے کا مضمون ختم ہوا اور اگلے یہ مضامین جو ہیں وہ اب شروع ہو جائیں گے. سب سے یہ پہلی آیت روزے کے مضمون کے فوری بعد، اس میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون، ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، ولا اور نہ تأكلوا تم کھاؤ، أكل يأكلوا کھانے کو کہتے ہیں، تأكلوا تم کھاؤ، أموالكم اپنے مال، بینکم اپنے درمیان میں، بالباطل باطل طریقے سے. بین کہتے ہیں درمیان کو، یعنی آپس میں ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے مت کھاؤ. یہ جو لفظ اللہ نے استعمال کیا ہے باطل کا، اس کے مختلف معنی قرآن مجید کے اندر ہی بیان ہوئے ہیں. مثال کے طور پہ ایک اس کا معنی جو ہے وہ ہے عبث اور بے مقصد، فضول. تو اللہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، ربنا ما خلقت هذا باطلا. مومنین کی ایک دعا ہے سورہ آل عمران میں، اے اللہ تو نے اس کائنات کو فضول نہیں پیدا فرمایا، اس کا کوئی مقصد ہے. تو باطل کا ایک معنی بے مقصدیت ہو جائے گا، عبث اور ناکارہ، بے فائدہ، فضول چیزوں کے معنی میں. اور اسی طرح اس کا ایک معنی ہے بے بنیاد، جس کی کوئی بنیاد نہ ہو، عقل بھی اس کو تسلیم نہ کرتی ہو، عقلی طور پر بھی اس کی بنیاد نہ ہو، انسان کی فطرت کے اندر بھی کوئی اس کی بنیاد نہ ہو، قانون کے اندر بھی اس کی کوئی بنیاد نہ ہو، اور شریعت کے اندر بھی اس کی کوئی بنیاد نہ ہو، بے بنیاد چیز جو ہے وہ بھی باطل ہوتی ہے. اور ایک عمومی معنی جو باطل کا بولا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، اور قرآن میں زیادہ معنی کے اندر جو لفظ یہ بولا گیا ہے اس کا عمومی معنی جو ہے، جو عدل، انصاف اور سچائی کے خلاف ہو، ان کے جو اپوزٹ ہو،
इसके तहत झूठ भी आ जाएगा, जुआ भी आ जाएगा, इसके तहत जो है वो रिश्वत भी आ जाएगी, और इसी तरह से चोरी और दीगर सारे जो ख़यानत के मामलात हैं ये सारे इसके अंदर आ जाएंगे। यानी जो भी चीज़, जो भी माल अदल, इंसाफ और सच्चाई के तकाज़ों से हटकर आपने हासिल किया हो, उस वो चाहे आपने चोरी से हासिल किया, चाहे आपने किसी का माल नाजायज़ हड़प किया, चाहे आपने रिश्वत के ज़रिए कमाया, ये सारा माल जो है ये बातिल तरीके के अंदर आ जाएगा। तो ये तीसरा जो माना है ये एक बड़ा उमूमी माना है बातिल का। तो अल्लाह ने यहाँ पर ये इरशाद फरमाया कि ऐ ईमान वालों, आपस में एक दूसरे के माल नाजायज़ तरीके से, बातिल तरीके से मत खाओ। और बातिल तरीके की फिर वजाहत आगे तफसील के साथ ये तीसरे पॉइंट के अंदर हमें मिलती है। तो यहाँ पे अल्लाह ने उमूमी तौर पर मना कर दिया कि अब रोज़ा रखा है, रोज़े का मकसद ये था कि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो। तकवे का सबसे बड़ा और पहला इजहार ये है कि तुम अपनी कमाई का जायज़ा लो कि क्या तुम्हारी कमाई हलाल की कमाई है या हराम की कमाई है, और हराम की कमाई है, नाजायज़ कमाई है, तो फिर रोज़े का तकाजा ये है कि उस कमाई से बाज आ जाओ। रोज़ा तो यही चाहता है तुम्हारे नफ्स की इस्लाह हो जाए। सिर्फ दिन का भी आपके सामने हदीस बयान हुई है कि सिर्फ दिन में भूखा प्यासा रहना ये अल्लाह को मकसूद नहीं है। इतना लंबा रोज़ा रखें लेकिन रोज़े के दौरान में झूठ बोलते रहें तो असलन तो वो रोज़ा ही ना फ़ायदा हो गया, उसका कोई फ़ायदा नहीं है इंसान को जिस रोज़े में इंसान गलत काम करता हो। और अगर रमज़ान में चले पाबंदी कर ली, अपने आप को अल्लाह का बंदा सही बना लिया, लेकिन रमज़ान के बाद सारे वही मामलात शुरू कर दिए, तो फिर उस रमज़ान के महीने का क्या फ़ायदा जो आपकी ज़िंदगी की इस्लाह करना चाहता है। तो यहाँ पे अल्लाह ने फौरी बात यही बात इरशाद फरमाई कि अपने मामलात में सबसे पहले अपनी कमाई का जायज़ा लो कि इसके अंदर हराम का अंसर शामिल नहीं होना चाहिए, ये पाकीज़ा और हलाल होनी चाहिए। हलाल तरीके से कमाओ और हलाल कामों पर खर्च करो, चाहे थोड़ी मिल जाए लेकिन उस पर कनाअत करो, हराम की तरफ मत जाओ। रोज़े का सबसे पहला दर्स यही है कि इंसान अपनी कमाई को पाकीज़ा कर ले और हलाल कर ले। दूसरी बात इसी आयत में वतुदलू बिहा इलल हुक्काम, वतुदलू इदला का मतलब ये होता है इदला कि आप किसी चीज़ को किसी तक पहुँचने का ज़रिया बनाएं। मिसाल के तौर पे सूरह यूसुफ में आएगा जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उन्होंने कुएं में डाला तो फअदला दलवहू, यानी वो रस्सी जो डोल को पानी में पहुँचाने का ज़रिया बनती है, तो डोल को पानी तक ले जाने का ज़रिया जो रस्सी है उसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। यहाँ भी माल जो हुक्काम तक पहुँचने का ज़रिया है उसको इस माने के अंदर इस्तेमाल किया, वह तुदलू और तुम पहुँचाओ बिहा इनको इलल हुक्कामी हुक्काम तक, यानी ना तुम इन मालों को, ये जो तुम्हारे माल हैं इनको हुक्काम तक पहुँचाओ, हुक्काम तक पहुँचने का ज़रिया बनाओ, वो वास्ता जिसके ज़रिए से आप किसी तक रसाई हासिल करें। अगर वो इस माल के ज़रिए से है कि आप इसके ज़रिए से आपने हुक्काम की खुशनुदी हासिल करेंगे तो ये काम मत करो, यानी जिसको हम रिश्वत कहते हैं। आप उमूमी तौर पर रिश्वत का यही माना लेते हैं कि आप माल देकर अपना काम जो है वो करवाते हैं। रिश्वत जो है ये जिस भी माशरे के अंदर होती है ये रिश्वत उस माशरे की तबाही का ज़रिया बन जाती है, क्योंकि कानून जो है, अगर कानून बिकाऊ माल बन जाएगा कि जिसके पास पैसे हैं वो कानून को ख़रीद ले, तो फिर कानून की क्या हैसियत है। कानून का मतलब तो ये है कि वो बिला शिरकत गैर किसी भी छोटे की तमीज़ के बग़ैर, अमीर गरीब की तमीज़ के बग़ैर इंसाफ फराहम करने वाला हो। लेकिन मेरे पास दो चार पैसे हैं तो मैं अपने मतलब के सारे काम करवा लूँ और जिस गरीब के पापा वो बेचारा अपना जायज़ हक़ भी ना वसूल कर सके, तो ये माशरे के अंदर इंतशार का ज़रिया बनेगा और फसाद का ज़रिया बनेगा। तो यहाँ पर अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि ये काम मत करो, और इसकी ममानियत की वजूहत उसके अंदर सबसे पहली बात यही है कि ये कानून की बालादस्ती ख़त्म कर देगी ये चीज़, अगर आप रिश्वत। और दूसरा पहलू इसके अंदर ये है कि अगर आप हुक्काम को उनके मुंह को पैसा लगा देंगे, उनको रिश्वत का चस्का लगा देंगे, तो फिर आपके जो वाजिबी हकूक़ हैं वो भी वो अदा नहीं करेंगे जब तक आप उनको पैसे नहीं देंगे। जब तक आप उनको रिश्वत नहीं लगाएंगे तो आपके वाजिबी हकूक, आपके जायज़ और बुनियादी हकूक भी वो आपको देने के लिए तैयार नहीं। इसीलिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हुक्काम को हदिया भी ना दिया करो। ये हदिया और तोहफ़ा किसी ऐसे आदमी को जिसके पास कोई इख्तियार हो कि उसका कुर्ब हासिल कर ले, वैसे तो हदिया जायज़ है, हदिया तो मोहब्बत का ज़रिया बनता है, आपस में ताल्लुकात की मजबूती का ज़रिया बनता है। लेकिन अगर कोई आदमी किसी मनसब पर बैठा हुआ है तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस बात को नापसंद किया है कि हुक्काम को हदिये दिए जाएँ, क्योंकि उसके ज़रिए से जब कभी उसको आपके खिलाफ फ़ैसला करना पड़ जाए तो हो सकता है आपका हदिया उसके फ़ैसला करने में रुकावट बन जाए।
इसलिए सहाबा इकराम और खुलफाए राशिदीन रज़ी अल्लाह ताला अजमाइन का ये मामूल था। हज़रत उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला के हवाले से बड़ा वाज़े और बड़ा साफ़ सुथरा ये खूबसूरत उनका उसवा हमारे सामने है कि जब आपके बेटे गए हैं मिस्र के इलाके में गालबन, और वहाँ पर उनको लोगों ने तोहफ़े तहाइफ़ दिए हैं कि अमीरुल मोमिनीन का बेटा आया है, और उनको तोहफ़े तहाइफ़ दिए हैं। और वापस जब हज़रत उमर के बेटे वापस आए हैं तो उमर रज़ी अल्लाह ताला ने उनका कि अपने सारे तोहफ़े बैतुल माल के अंदर जमा करवा दो। तुम्हें इसलिए तोहफ़े नहीं मिले कि तुम ज़ाती तौर पर कोई चीज़ हो, बल्कि तुम इस वजह से कि तुम अमीरुल मोमिनीन के बेटे हो, इस वजह से तुम्हें तोहफ़े मिले, इसलिए सब बैतुल माल के अंदर, ये मुसलमानों का माल है। तो इस बात को नापसंद किया है इस्लाम ने कि हुक्काम तक हदीये पहुँचाए जाएँ, हुक्काम तक इस हवाले से कि कभी आपकी वो कोई मदद का ज़रिया बन जाए तो उनको मना किया कि हदीये न दिए जाएँ। और इसी तरह रिश्वत जो है ये कोई सिर्फ दीन इस्लाम का पहलू नहीं है, किसी भी माशरे के अंदर बेदीनों का माशरा हो उसमें रिश्वत की कतई इजाज़त नहीं दी जा सकती, इसलिए कि कोई लॉजिक नहीं है रिश्वत को जायज़ करार देने की। आप कानून के पाँव पर कुल्हाड़ी मारेंगे अगर आप इस कानून को, इस रिश्वत को इसकी इजाज़त दे दें, इसका इसी वजह से आप देख लें आज दुनिया के अंदर वो माशरे तरक्की कर रहे हैं जहाँ रिश्वत नाम की चीज़ नहीं है, जहाँ रिश्वत को कंट्रोल किया गया है। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में लॉ एंड ऑर्डर की कामयाबी का सबसे बड़ा ज़रिया ये था कि आपने रिश्वत का खात्मा किया था। अगर पुलिस वाला रिश्वत लेकर कानून की खिलाफ वर्जी करता है तो उसकी वजह यही हो सकती है कि पुलिस वाले की तनख्वाह कम होगी। तो बेहतर तरीका ये है कि उस कानून का सदबाब करने के लिए आप पुलिस की तनख्वाह बढ़ा दें, आप कानून के पासदारों की तनख्वाहें बढ़ा दें, उनकी मराहत के अंदर इजाफा कर दें ताकि उनको गलत तरीके से माल खाने की तरफ जहन न जाए। अगर वो ज़ाती तौर पर यानी माली तौर पर मुस्तहकम हो जाएँ तो फिर वो कानून की बाला तरी को तस्लीम करेंगे और इस रिश्वत को कबूल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर अल्लाह ने इस बात से मना फरमाया कि तुम ना पहुँचाओ हुक्काम तक अपने मालों को, लिताकुलू ताकि तुम खा सको, फरीकम मिन अमवाल नास, लोगों के माल में से कोई हिस्सा, लोगों के माल में से कोई हिस्सा खाने के लिए तुम ये माल अपने हुकाम तक मत पहुंचाओ, बिल इस्म गुनाह के साथ, अगर ये काम करोगे तो सुन लो ये गुनाह का काम है, व अंतुम तालमून, हालांकि तुम जानते हो कि ये गुनाह का काम है, उसके बावजूद अगर ये काम करोगे तो अल्लाह की पकड़ से नहीं बच सकोगे। इसीलिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने बड़े वाज़े अंदाज में फरमाया अर राशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, रिश्वत लेने वाला भी और रिश्वत देने वाला भी दोनों दोज़खी हैं, दोनों जहन्नमी हैं। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। बाज़ हालात ऐसे होते हैं कि उन हालात के अंदर फिर रिश्वत का तायुन करना मुश्किल हो जाता है, और फिर उस वक़्त बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि अब वो माशरे का चलन बन चुका है, माशरे का रवाज बन चुका है, आप अगर वो काम नहीं करते तो आपका काम नहीं होता। मिसाल के तौर पर अब हमारा जो पाकिस्तान का माशरा है, इस माशरे के अंदर ये माशरा ऐसा डेवलप हो चुका है और इस डगर पर चल चुका है, यही बात कि जब आप एक दफ़ा किसी हाकिम को, किसी भी जिम्मेदार को पैसा लगा देंगे तो फिर उसने कोई काम नहीं करना जब तक उसको पैसे नहीं मिलेंगे। तो अब मामूल ये बन चुका है कि आपने अपना कोई भी मामूली काम करवाना हो, घर का मीटर लगवाना हो, चाहे गैस का हो या बिजली का हो, आप पैसे नहीं देंगे तो आपका काम नहीं होगा। और आप बैठे रहें सालों साल, दो दो साल, तीन तीन साल बैठे रहें, कोई आपके पास नहीं आएगा कि भाई आपकी बारी आ गई आपको, बल्कि आपको खुद फिर तरद्दुद करना पड़ता है, खुद जाना पड़ता है कि भाई प्लीज़ मेरा काम कर दें। और वो अलल ऐलान वाज़े मुँह कहते हैं हमारी कचहरियों के अंदर क्या हाल है। तो जब माशरे का चलन ये बन चुका हो कि आपको आपका जायज़ हक भी इस वजह से ना मिलता हो कि आप उनको पैसे नहीं देते, तो अजीमत का तरीका तो यही है कि इंसान उस वक्त भी उनको पैसे ना दे, लेकिन फिर रुख्सत का पहलू ये है कि आप मजबूर कर दिए गए ऐसे काम को जिसको आप पसंद नहीं करते, लेकिन मजबूरी है कि आप ये काम नहीं करेंगे तो आपका काम नहीं होगा। तो उस मजबूरी और कराहत के साथ अगर आप उस चीज़ को करते हैं तो फिर वो इस ज़ुमरे के अंदर शामिल नहीं होगा। लेकिन आपका मिजाज ये बन चुका है कि नहीं भाई, मैं दो दिन नहीं इंतज़ार कर सकता, मेरा काम आज ही होना चाहिए चाहे उसके लिए मुझे 50,000 देना पड़े, ये बात गलत है। तो हमें अपने माशरे के अंदर जो बुराइयाँ डेवलप हो चुकी हैं उनसे बचने की हत्तुल इम्कान कोशिश करनी चाहिए, लेकिन किसी वजह से अगर उसके अंदर इन्वॉल्व होना पड़े तो दिल की कराहत के साथ मजबूरी को समझते हुए तो फिर इंसान उसको अदा कर सकता है। लेकिन फिर भी अजीमत का पहलू यही है कि इंसान इन चीज़ों से बचने की कोशिश करे। अगली जो आयत है इसके अंदर चाँद के हवाले से, चाँद
से तारीखों का जो तायुन है इसके हवाले से और हज के कुछ आदाब अल्लाह ने जिक्र फरमाए हैं। यस अलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिया मवाकीतु लिन्नास वल हज वलैसल बिर्रु बि अन तअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा वलाकिन्नल बिर्र मन इत्तका वअतुल बुयूत मिन अबवाबिहा वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। यस अलूनका, ये आपसे सवाल करते हैं, अनिल अहिल्ला, अहिल्ला के बारे में। अहिल्ला ये जमा है हिलाल की, और हिलाल अरबी के अंदर कहते हैं चांद की पहली तारीख को, जिस दिन पहला चांद पैदा होता है, नया चांद पैदा हो तो महीने के इस पहले चांद को हिलाल कहते हैं। जैसे जैसे ये बढ़ता है फिर बदर बन जाता है, यानी जैसे जैसे इसके अंदर इसकी मोटाई में इजाफा होता जाएगा इसकी रोशनी में, तो ये हिलाल की तारीफ से निकल जाएगा। हिलाल वही चांद है जो पहले दिन का चांद है। तो यहाँ पर जो हुजूर अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, तो इसके अंदर हुजूर से पूछा गया कि ये चांद जो पहली तारीखों का चांद होता है, हर दफ़ा जो पैदाइश पर नया चांद पैदा होता है, इसकी क्या हकीकत है। और ये सवाल दरअसल कोई साइंसी बुनियाद पर नहीं था, अरबों के जहन में तो दूर दूर तक कोसों तक ये तसव्वुर नहीं था कि साइंस क्या है और ये चांद और सूरज और ये फलकियात कैसे चलते हैं, बल्कि दरअसल जो चीज़ें उनके यहाँ मारूफ थीं और चांद के हवाले से ख़ास तौर पर जो अवहाम खराफात बिदात वो अपने जहनों में कल्चर में डेवलप कर चुके थे उसके हवाले से पूछना मकसूद था कि बाज़ ये चीज़ें यानी उनके यहाँ मारूफ थीं कि चांद की पहली तारीख को, चांद की आखिरी तारीख को, जब चांद पूरे, चांद की बाज़ तारीखें सफ़र करने के लिए अच्छी हैं, बाज़ तारीखों में सफ़र नहीं कर, इस तारीख को शादी कर लें, इस तारीख को शादी ना करें, ये चांद की यानी नेक शगुनी की अलामत है, ये बदशगुनी की अलामत है, इस दिन, इस तरह की फजूल किस्म की जो खुराफात हैं ये उनके यहाँ मारूफ थीं और वो इस पर अमल करते थे। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चांद को, चांद का जो मकसद कुरान करीम के अंदर बयान किया है, गाहे बगाहे उसका तारुफ़ आएगा, तो कतन उससे ये मुराद नहीं थी कि ये तुम्हारी ज़िंदगियों पर इस तरह असरअंदाज होता है, बल्कि अल्लाह ने इसका मकसद यहाँ भी बयान फरमाया, आगे आयात के अंदर भी आएगा। तो ये सवाल बेसिकली वो उन ओहाम और खराफात की वजह से करना चाह रहे थे जो उनके यहाँ मारूफ थीं कि जब चांद पहला दिन हो तो क्या उसका इंसानी ज़िंदगियों पर असर पड़ता है, ये चांद आखिर में हो या दरमियान में हो, इस हवाले से। और इसी तरह इसका एक दूसरा मफहूम भी मुफस्सरीन ने बयान किया है कि बेसिकली ये सवाल, जैसा कि अगली आयात में पता चल जाएगा, ये जो चार महीने हराम किए थे अल्लाह ने, जो चार महीने उनके यहाँ हराम थे, उन हराम महीनों के हवाले से ये सवाल था कि ये चांद के ये चार महीने जो हैं अल्लाह ने इनको हराम किस बुनियाद के ऊपर किया है। तो दोनों पहलू हो सकते हैं कि चांद जो चार महीनों की हुरमत का ज़रिया बनता है, क्योंकि चांद की वजह से महीने हराम होते थे, ये रजब का महीना है, ये ज़ुलकात का महीना है, ये ज़िलहिज है, ये मुहर्रम है, ये चारों महीने हराम थे। और दूसरी वजह ये भी हो सकती थी कि ये चांद जो घटता बढ़ता है तो क्या इसका इंसानी ज़िंदगियों पर कोई असर होता है। तो दोनों आवानों से सवाल हो सकता है, दोनों इसके इम्कानात मौजूद हैं और मुफस्सरीन ने दोनों पर बात की है। तो यस अलूनका अनिल अहिल्ला, ये आपसे सवाल करते हैं नए चांद के बारे में। अहिल्ला जमा है हिलाल की, और हिलाल कहते हैं पहली तारीख के चांद को। कुल हिया मवाकीतु लिन्नास वल हज, कुल कह दीजिए, हिया मवाकीत, ये मवाकीत हैं लिन्नास लोगों के लिए, वल हज और हज के लिए। मीकात का मतलब क्या है? मवाकीत ये मीकात की जमा है, और मीकात का एक मतलब है औकात, वक़्त, वक़्त की जमा औकात होती है, और दूसरा माना इसका औकात बताने का ज़रिया है, ये लोगों को वक़्त बताने का ज़रिया है और हज के वक़्त बताने का ज़रिया है, ये लोगों के लिए वक़्त है और हज के लिए वक़्त है। इसका तायुन कर दिया है चांद ने कि ये हज के दिन है, और चांद ने तायुन कर दिया है कि ये कौन सा दिन है, ये चांद का पहला दिन है, चांद का 14वां दिन है, चांद का 15वां दिन है, आखिरी दिन है, ये तायुन। तो दोनों माने इसके मुराद हैं। और यहाँ पर अल्लाह ने ये बात जो है वो इंसान को वाजह कर दी कि इसका तुम्हारी ज़िंदगियों पर कोई असर इस हवाले से नहीं पड़ता कि तुम उसको नेक शगुनी और बदशगुनी की तरफ ले जाओ, बल्कि अल्लाह ने चांद को तुम्हारी खिदमत के लिए मामूर किया है, ये तुम्हारे फलों के अंदर मिठास पैदा करेगा, तुम्हारे गल्लों के अंदर गुदास पैदा करेगा, ये समंदर के अंदर मद व जज़र की कैफियत पैदा करेगा ताकि उसकी तह में जो मोती पड़े हैं, जो ख़जाने पड़े हैं, उसको बाहर निकाल फेंके, और ये तुम्हारे लिए जंतरी का काम करेगा, कैलेंडर का काम करेगा, ये तुम्हारी खिदमत पर है, ये मखदूम नहीं है, ये खादिम है, ये खिदमत करने वाला है, इसकी खिदमत मत करो, इसको नेक शगुनी और बद शगुनी मत बनाओ, बल्कि इसको तुम्हारे लिए अल्लाह ने मुसख़र किया है, ये तुम्हारी खिदमत पर मामूर किया है। और तीसरा इसके अंदर मफहूम ये है कि इस्लामी कैलेंडर जो है ये हिजरी के हिसाब से, यानी चांद की तारीखों के हिसाब से चलता है,
शमसी कैलेंडर और कमरी कैलेंडर दोनों कैलेंडर्स अलग अलग हैं। शमसी कैलेंडर ईस्वी कैलेंडर जिसको हम कहते हैं, यानी जो चांद की बुनियाद पर जनवरी फरवरी और दिसंबर तक के महीने हैं, और दूसरा जो है कमरी कैलेंडर है। अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारक के अंदर और अपनी और सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अजमाइन ने जिस तारीख को डिवेलप किया है कि जिसको उन्होंने किताबी शक्ल के अंदर मुदवन और मुरतब किया है, वो कमरी तारीखें हैं। शमसी तारीखें इस हवाले से नाकिस हैं क्योंकि ये पूरा हिसाब नहीं दे सकती। अगर दोनों का अभी ये मौजू नहीं है हमारा, फिर कभी वक्त मिला तो इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे, कंपैरिजन करें दोनों का, शमसी साल का कमरी साल का। तो इसके अंदर जो शमसी साल है सूरज वाली सूरज की बुनियाद पर जो महीने तय किए गए हैं, ये तो आज से तकरीबन 150 साल पहले इस बात पर इत्तेफाक हुआ है और अभी ये बहस जारी है कि क्या ये कैलेंडर ठीक बना हुआ है या दोबारा इसकी, और इम्कान ये है कि आइंदा चंद सालों में ये कैलेंडर तब्दील होगा इस वजह से कि उसके अंदर नुक्स है। और वो नुक्स ये है कि आप देखें कुछ दिन 30 दिन के, कुछ 31 दिन और कुछ जो है एक महीना फरवरी का 28 दिन का, और फिर उस महीने को 4 साल के बाद एक साल एक दिन मजीद दिया जाता है उस कमी को पूरा करने के लिए, और उसको लीप का साल कहते हैं, ताकि चांद सूरज की गर्दिश की वजह से वो रोटेशन सही नहीं रहती, तादाद सही नहीं रहती। इसके मुकाबले में चांद 29 या 30 का होता है और इसमें इसके दिनों के अंदर साल पूरा करने के लिए इसके दिनों में किसी किस्म के तगैर तबदुल की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो शमसी साल जो है इसके अंदर नुक्स हैं कई हवालों से, और ये तो इत्तेफाक हुआ है तकरीबन 1750 के राउंड अबाउट जब अकवाम इस पर मुत्तहिद हुई हैं कि हम इस कैलेंडर, इससे पहले मुख्तलिफ कैलेंडर थे, ये जो कैलेंडर आज शमसी हमारे पास है इससे मुख्तलिफ कैलेंडर थे, दिनों की तादाद भी साल की मुख्तलिफ थी, और आइंदा भी चंद सालों के अंदर इम्कान है कि ये कैलेंडर, ये बहस जारी है फलकी माहिरीन के हाँ कि हम इसको तब्दील करें और इससे बेहतर कैलेंडर जो है वो पेश करें। तो अल्लाह ने यहाँ पे कहा कि चांद जो है ये हिजरी कैलेंडर, ये तुम्हारा इस्लामी जो इबादात हैं उनकी उनके वक़्त बताने का ज़रिया है। आप रमज़ान के शुरू होने को, रमज़ान के ख़त्म होने को, हज के दिनों को और बाकी दीगर सारी तारीखों को चांद के हिसाब से जो है वो आप उसका तायुन करेंगे। तो अल्लाह ने इसको स्टैंडर्ड कहा है, चांद को तारीख के तायुन का, और आगे आएगा सूरह यूनस के अंदर भी قَدَّرَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ कि अल्लाह ने इसकी मनाजिल तय की हैं ताकि तुम इसके ज़रिए से अपने सालों का और अपने दिनों का हिसाब कर सको। तो अल्लाह के यहाँ स्टैंडर्ड जो है वो ये है दिनों को और महीनों को गिनने के लिए। وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا और नेकी ये नहीं है, नेकी को कहते हैं, नेकी ये नहीं है بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ तुम आओ घरों की तरफ, मिन ज़ुहूरिहा उनके पिछवाड़े से, उनकी पुश से, घरों की पुश से घर में आना कोई नेकी नहीं है। इसकी क्यों ज़रूरत पेश आई? हज के हवाले से ये एक बड़ी गलतफहमी थी अरबों के यहाँ। अरबों ने अगरचे अपने आप को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पुश्तीबान और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पैरोकार साबित किया हुआ था और कहते थे कि हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और हम बैतुल्लाह के मुतवल्ली और उसकी हिफाजत करने वाले हैं और हज भी हम उसी तरह करते हैं जिस तरह हज़रत इब्राहिम करते थे, लेकिन उन्होंने इस दावे के बाद इसके अंदर बहुत सी तब्दीलियां कर दी थी और उसमें से एक तब्दीली की इस्लाह यहाँ पे अल्लाह ने इरशाद फरमाई। और वो ये करते थे गलत काम कि जब घर से निकलते थे हज के लिए अहराम पहनकर, तो वो समझते थे कि जिस घर से हम निकले हैं, जिस दरवाजे से हम निकले हैं गुनाहों के बोझ को लादे हुए, अब जब हम हज से वापस आएंगे तो हमारे गुनाह तो पाक हो चुके होंगे, तो अब ये कोई तकवा नहीं है कि हम उसी दरवाजे से, जिस दरवाजे से गुनाहों के साथ दाखिल हुए थे उसी दरवाजे से वापस गुनाहों के साथ अंदर दाखिल हो जाएं। एक अजीब फलसफा उन्होंने इख्तियार कर रखा था, इसलिए घरों की पुश से दाखिल हो जाओ। और इसी तरह अगर कभी ज़रूरत के लिए अहराम पहन के घर से निकले हैं, अब अगर ज़रूरत के लिए वापस दोबारा किसी वजह से घर में आना पड़ा, तो अब घर के दरवाजे से नहीं बल्कि पिछवाड़े से दाखिल होना है, इसलिए कि नीयत करके जब आप घर से निकले हो तो दोबारा उसी दरवाजे से आप अंदर नहीं दाखिल हो सकते। और बाज़ दफ़ा तो नौबत यहाँ तक आती, मर्रिखीन ने लिखा है कि अगर दीवार तोड़नी पड़ती दाखिल होने के लिए तो वो दीवार भी तोड़ देते थे। ये यानी इंसानी अकल की नादानी और कमज़ोरी, जब दीन से इंसान दूर हो जाता है तो फिर इस तरह के काम वो करता है और इसको नेकी और इबादत समझता है। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि ये कोई नेकी नहीं है, अगर तुम्हें इतना ही नेकी का ख्याल है तो उन घरों को गिरा दो जिन घरों के अंदर से तुम गुनाहों के साथ दाखिल हुए थे, और नए घर तामीर कर दो और फिर उनके अंदर रिहाइश इख्तियार करो, अगर इतना ही तुम्हें नेकी का ख्याल है। तो घरों के पीछे से घर के अंदर दाखिल होना ये कोई नेकी नहीं है।
इसी तरह बैतुल्लाह का नंगे तवाफ़ करना इसके अंदर भी बड़ा अजीब उनका फ़लसफ़ा था। नंगा तवाफ़ बाज़ लोग इसलिए करते थे कि ये लिबास तो इंसान की ज़ेब व ज़ीनत और आराइश का ज़रिया है, ये तो इंसान दुनियादारी करता है जब लिबास महंगा लिबास और फ़ख्रिया लिबास, तो लिबास के साथ दुनियादारी और दीनदारी ये दो अलग अलग चीज़ें इकट्ठी नहीं चल सकती, इसलिए इस दुनियादारी को अपने से अलग करो और अल्लाह के घर का तवाफ़ नंगा करो। तो ये उसकी इस्लाह भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाई है कि असल लिबास जो है वो तख्वा का लिबास है, वो नेकी का लिबास है, और तख्वा जब इंसान के अंदर पैदा हो तो हया खुद ब खुद पैदा होती है कि अपने जिस्म को छुपाना, ये इंसान की फितरत का, इंसान की हया का तकाजा है। ये सिर्फ दीनदारी नहीं है बल्कि इंसानी फितरत है, इंसान जानवर नहीं है। तो ये दीनदारी है कि अल्लाह ने जानवरों के जो आज़ाए मखसूस हैं उनको भी छुपा के रखा है। किसी जानवर का उज्व मखसूस जो है वो नंगा नहीं अल्लाह ने छोड़ा, हर एक को पर्दे में ढांप के रखा है। तो इंसान उन जानवरों से भी आगे निकल जाता है कि बिल्कुल बेलिबास हो जाए, बेहया हो जाए। तो अल्लाह ने फरमाया, उसकी इस्लाह भी फरमाई है। तो यहाँ पे अल्लाह ने यही बात इरशाद फरमाई कि ये काम मत करो, ये कोई नेकी नहीं है कि तुम घरों में पीछे से दाखिल हो जाओ। वलाकिन अल-बिर्र मन इत्तका, बल्कि नेकी ये है जिसने तकवा इख्तियार किया। और तकवा क्या है, इससे पहले आयत नंबर 177 ये आपके सामने लिखी है, ये हम पढ़ चुके हैं, लैसल बिर्र أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين। वहाँ पे अल्लाह ने एक और इस्लाह फरमाई थी कि नेकी ये नहीं है कि तुम सिर्फ मशरक और मगरब की तरफ चेहरे कर लो, नहीं, बल्कि अल्लाह ने कहा नेकी ये है और यहाँ पे तकवा ये है। यहाँ पे अल्लाह ने तकवा और तकवा की डेफिनेशन इसी आयत के अंदर गुजर चुकी है, अल्लाह पर ईमान हो, उसकी किताबों पर ईमान हो, उसके रसूलों पर ईमान हो, आखरत के दिन पर ईमान हो, वो गरीबों का हमदर्द हो, मोहताजों की मदद करने वाला हो, यतीमों की खबरगीरी करने वाला हो, वो साइलीन यानी मांगने वालों को, हाथ फैलाने वालों को उनकी मुराद देने वाला हो, और मुसीबत के वक्त में, जंग के वक्त में साबित कदम रहने वाला हो, सब्र का दामन थामने वाला हो। ये सारी खसूसियात इस आयत के अंदर गुजरी हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि असल नेकी ये है कि तुम ये सारी खूबियाँ अपने अंदर पैदा करो, ये तकवा इख्तियार करो। वअतुल बुयूत मिन अबवाबिहा, और तुम आओ बुयूता घरों में, मिन अबवाबिहा इनके दरवाज़ों से, नॉर्मल तरीके से अपनी नॉर्मल ज़िंदगी गुजारो, जिस तरह घरों से गए थे वैसे ही घरों से वापस आओ। अगर वाकयतन सच्चे नीयत से गुनाहों को पाक करवाने के लिए हज किया है और सही आदाब के साथ किया है तो अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा, तुम्हारा घर तुम्हारे गुनाहों पर असरअंदाज नहीं होगा। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरते रहो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम सब फलाह पा जाओ। وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين। यहाँ पे अब अल्लाह ने किताल का हुक्म दिया इन आयात के अंदर। आज की आयात में थोड़े से मज़मून जो हैं वो एक एक आयत के अंदर मुख्तलिफ मज़ामीन जो हैं अल्लाह बयान कर रहे हैं। और यहाँ पे भी अल्लाह ने, अब ये तकरीबन 3 हिजरी के अंदर हज फ़र्ज़ हुआ है और उससे पहले जो है वो रोज़े फ़र्ज़ हो चुके हैं, नमाज़ें जो हैं वो फ़र्ज़ हो चुकी हैं। अब यहाँ पे अल्लाह जिहाद की फर्जियत भी नाजिल कर रहे हैं, इसलिए कि ये बात बिल्कुल वाज़े थी कि अब आपको मुसलमानों को इस रोज़े की ट्रेनिंग के ज़रिए, जैसा कि अगर आपके जहन के अंदर हो, मैंने सोम का माना बताते हुए एक बात आपसे कही थी कि अरब सोम का लफ्ज़ घोड़े के लिए इस्तेमाल करते थे जिसको जंग के लिए तैयार किया जाता था, उसी से सोम का लफ्ज़ जो है फिर सियाम ये रोज़ों के लिए इस्तेमाल हुआ है। कुरान करीम ने ये माना इस्तेमाल किया है कि दिन की भूख और प्यास जो है इसको रोज़े का नाम दिया है। अरब उसको घोड़े के लिए इस्तेमाल करते थे जिसे जंग के लिए तैयार किया जाता था, भूखा प्यासा रख कर। तो अगर उस जहन को, उस माने को जहन के अंदर रखें तो यहाँ पे अल्लाह ने फरमाया कि अब तुम्हारी ट्रेनिंग का मकसद ये है, और बैतुल्लाह के हज के हवाले से भी बात अल्लाह ने रखी है कि अब तुम्हें हज के लिए जाना है और कुफारे मक्का तुम्हें इजाज़त नहीं देंगे हज करने की, किसी सूरत इजाज़त नहीं देंगे कि तुम तुम्हें वहाँ पर ज़िंदा नहीं छोड़ने के लिए तैयार, तुम्हें बैतुल्लाह की हज की इजाज़त कैसे देंगे। और उस घर के अंदर तुम जानते हो कि उन्होंने उसको बैतुल्लाह नहीं, उसको बैतुल असनाम बुतों का घर बना रखा है, इसलिए उसको बुतों से पाक भी करना है, कुफार के तसल्लुत से उसको आज़ाद भी करवाना है, और कुफार इसको आज़ादी से तुम्हारे हाथ में पेश नहीं कर देंगे, तुम्हें इसके लिए क़िताल करना पड़ेगा, जिहाद करना पड़ेगा। इसलिए क़िताल जो है इसकी इजाज़त अल्लाह ने, इससे पहले इजाज़त नहीं थी, अल्लाह ने यहाँ पर इसको फ़र्ज़ करार दे दिया। और क़िताल करो, वक़ातिलू, और क़िताल करो, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, अल्लज़ीना, उन लोगों से, युक़ातिलूनकुम, जो तुमसे जंग करते हैं, वला तअतदू, लेकिन तुम ज़्यादती मत करो। ज़्यादती का मतलब नाजायज़, किसी खामखा किसी बात पर लड़ने की इजाज़त नहीं है, बल्कि
यहाँ पर भी जो जंग के आदाब अभी आगे आएंगे और आगे पूरे कुरान करीम के अंदर ये बयान हुए हैं, किसी भी मामले में जंग को पसंद नहीं किया गया। अगर जंग के बग़ैर मामला तय होते हैं, सुलह हुदैबिया आएगा, सुलह हुदैबिया में हुजूर अलैहिस्सलाम ने माहिदा किया था, जंग नहीं की थी। तो जंग के बग़ैर जब भी आपकी आपके मामलात की बेहतरी हो जाए, सुलह सफाई हो जाए, वो पहला कदम है, और अगर वो बात न बने तो फिर जंग की इजाज़त अल्लाह ने दी है। तो क़िताल करो उन लोगों के साथ, लड़ाई करो उनसे, जंग करो उनसे जो तुम्हारे साथ जंग करते हैं, और तुम इस मामले में ज़्यादती न करो। इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हद से गुजर जाने वालों को, ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। वक्तुलूहुम हैसु सक़िफ़्तुमूहुम वअख़रिजूहुम मिन हैसु अख़रजूकुम वलफितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल वला तुक़ातिलूहुम 'इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युक़ातिलूकुम फीह फ़इन क़ातलू फ़क़्तुलूहुम कज़ालिका जज़ाउल काफ़िरीन। वक्तुलूहुम, और तुम इन्हें कत्ल करो, इनके साथ क़िताल करो, हैसु जहाँ भी सक़िफ़्तुमूहुम तुम पाओ इनको, तुम जहाँ भी इन्हें पाओ इन्हें कत्ल करो। अब अल्लाह ने इजाज़त तो दे दी है क़िताल की, लेकिन फ़ौरन जहन के अंदर ये शुबा पैदा होता था उस वक़्त कि जो हदूद हरम है इनका तो अरब ख़ुद इतना लिहाज करते हैं कि अपने बाप के कातिल को उस हदूद हरम के अंदर हाथ नहीं लगाते, उसको माफ़ कर देते हैं, इतना लिहाज वो रखते हैं। तो अल्लाह हमें कह रहा है कि उनके साथ क़िताल करो, अगर हम हरम में क़िताल करना पड़ जाए उनके साथ तो फिर हम क्या करेंगे, वहाँ तो क़िताल मना है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी इस्लाह भी फरमाई इस आयत के अंदर, और फरमाया कि तुम इन्हें कत्ल करो जहाँ भी तुम इन्हें पाओ, हुदूद हरम के अंदर अगर वो क़िताल से बाज नहीं आते तो तुमने वहाँ पर उनको क़िताल करना है, उनके साथ लड़ाई, उस हुदूद हरम के अंदर भी उनके साथ लड़ाई की इजाज़त है। इसलिए कि इस बाज़ दफ़ा जहन के अंदर होता है कि इंसान जिस कल्चर के अंदर, जिस आदत के अंदर, जिस रवाज के अंदर पला बड़ा हो, उस रवाज के खिलाफ काम करना बड़ा, पहली दफ़ा काम करना पड़े तो बड़ा अजीब होता है। जो आपकी ज़िंदगी का मामूल रहा हो, उस मामूल से हटकर कोई काम आपको करना पड़ जाए, बड़ा मुश्किल होता है। तो जो सारी ज़िंदगी उस हुदूद हरम का इतना लिहाज रखते हों कि बग़ैर किसी दीन के भी अपने बाप के कातिल को वहाँ पर माफ़ कर देते हों, अब वहाँ पर लड़ाई और किताल और तलवार, तो बड़ा अजीब इंसान को महसूस होता है। तो अल्लाह ने उसकी इस्लाह फरमाई कि वो जो दावा करते हैं अपने आप को कि वो बैतुल्लाह के मुतवल्ली हैं, इब्राहिम की नस्ल में से होना बैतुल्लाह का मुतवल्ली होने के लिए काफ़ी नहीं है, बल्कि इब्राहिम की मिल्लत की पैरोकारी करना, इब्राहिम की मिल्लत पर ईमान लाना और उसके मुताबिक ज़िंदगी इख्तियार करना, जो ये करेगा, और इब्राहिम से अल्लाह ने यही वादा किया था। इससे पहले जो आप पहले पारे की आखिरी आयत पढ़ चुके हैं, उसमें जब इब्राहिम ने अपनी औलाद के बारे में अल्लाह से सवाल किया, वमिन ज़ुर्रियती, अल्लाह तेरा वादा मेरी औलाद से भी है, तो अल्लाह ने फरमाया था ला यनालु अहदु ज़ालिमीन, मेरा वादा तेरी नस्ल में उन लोगों के साथ नहीं होगा जो जुल्म करने वाले हैं। तो आप बैतुल्लाह के असल मुतवल्ली हैं, इसलिए आप उसको वापस लेने के लिए जब जाएंगे, अगर हुदूद हरम में वो किताल करें आपसे तो आपको वहाँ पर भी किताल की इजाज़त है, वहाँ भी आप उनके साथ लड़ाई कर सकते हैं। वअख्रिजूहुम मिन हैसु अख्रजूकुम, वअख्रिजूहुम, और तुम सब निकाल दो इन्हें, मिन हैसु, जहाँ से, अख्रजूकुम, उन्होंने तुम्हें निकाला था, बैतुल्लाह से उन्होंने तुम्हें निकाला है, मक्का से उन्होंने तुम्हें निकाला है, बैतुल्लाह के असल मुतवल्ली तुम हो, वो नहीं है, इसलिए तुम उनको वहाँ से निकाल सकते हो जहाँ से उन्होंने तुमको निकाला है। वलफितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, और फितना ये कत्ल से भी ज़्यादा सख्त तरीन बात है। फितना, फितना का मतलब किसी को ज़बरदस्ती उसके दीन से दूर कर दें, ये यहाँ पर इसका माना है। वैसे इस फितने का माना कुरान करीम में आजमाइश के माने में भी इस्तेमाल हुआ है, लेकिन यहाँ पर किसी को ज़बरदस्ती उसके दीन से दूर कर देना, अल्लाह फरमाते हैं कि ये कत्ल से भी ज़्यादा, हदूद हरम में कत्ल बहुत बड़ा गुनाह है बग़ैर किसी वजह के, और वैसे भी हरम की पामाली होती है, उसकी हुरमत की पामाली है कि अगर आप हदूद हरम, लेकिन अल्लाह कहते हैं किसी को उसके दीन से ज़बरदस्ती रोक दिया जाए, और आप देखें बिलाल के साथ क्या कुछ नहीं किया उन्होंने, कितना मारा है उसको, हज़रत अम्मार को, हज़रत यासिर को, हज़रत खब्बाब, हज़रत समिया को शहीद किया, पहली मुसलमान खातून शहीद इस्लाम में हज़रत समिया, सिर्फ इस वजह से कि एक अल्लाह को मान नहीं। और अबू जहल ने कहा कि छोड़ दो इस अकीदे को, नहीं तो मार दूंगा, उन्होंने अपनी ज़िंदगी की कुर्बानी दी, अकीदा नहीं छोड़ा। बिलाल को गर्म रेत पे लिटाया गया, पत्थर ऊपर रखे गए, और तकाजा एक ही था कि ये अहद अहद की पुकार छोड़ दो, लेकिन बिलाल ने नहीं छोड़ी। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये जो ज़्यादती इन्होंने लोगों के साथ की, और अब मुसलसल अभी तक कर रहे हैं, लोगों को उनकी जायदादें मक्का के अंदर, जो जायदादें थी, जो बागात थे, जो माल थे, सारे जब्त कर लिए, हड़प कर लिए, ये जो इनका तरीका है ये उससे ज़्यादा अल्लाह को नापसंद है, ये फितना है और अल्लाह इसको पसंद नहीं करते। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युकातिलूकुम फी, अब हुदूद हरम के अंदर फिर मस्जिद हराम की हुदूद हैं, एक हुदूद हरम है, एक मस्जिद हराम है, अब हुदूद हरम में
तो इजाज़त मिली है किताल की। अब अगर ऐन मस्जिद हराम के अंदर किताल हो जाए तो वहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि वला तुकातिलूम, उनसे जंग मत करो, इंदल मस्जिद हराम, मस्जिद हराम के पास, हत्ता युकातिलूकुम फी, यहाँ तक कि वो खुद जंग करें तुमसे इसमें। अगर वो इस हदूद मस्जिद हराम में तुमसे जंग करें तो वहाँ भी जंग की इजाज़त है। अगर वो तलवार निकाल के तुम्हें मारने लगे तो तुम कहो कि नहीं, ये मस्जिद हराम में तो इजाज़त नहीं है, और तुम खड़े हो जो तुम्हारा सर कलम कर दें, नहीं ऐसी बात नहीं है। अगर वो तुमसे किताल, पहली चीज़ तो ये कि मस्जिद हराम में किताल नहीं करना, लेकिन अगर वो तुम्हें मारने के दरपे हो जाएं, तलवार उठा लें तुम पर, तो फिर खून बहाया जा सकता है मस्जिद हराम की हदूद के अंदर भी। तो उस यानी इस तसव्वुर को, इस बुनियादी बात को जो आगे मुस्तकबिल में पेश आने वाली थी चंद सालों के बाद, उसकी अल्लाह ने इस्लाह फरमाई है कि ये गलतफहमी में मत रहो कि वो बैतुल्लाह की चादरों में अपने आप को लपेट दें तो तुम उनको माफ़ कर दोगे, ये वो तुम्हारे पे वहाँ पर तलवारें सौंत लें और तुम वहाँ पर खामोशी से खड़े हो जाओगे, नहीं, मस्जिद हराम की हदूद में अगर वो तुम्हारे पर तलवार उठाएं तो तुम उनको कत्ल कर सकते हो। फ़इन क़ातलूकुम, बस अगर वो तुमसे क़िताल करें, फ़क़्तुलूहुम, तो तुम कत्ल कर दो उन्हें, कज़ालिका, इसी तरह, जज़ा उल काफिरीन, जज़ा है, बदला है काफिरीन का, यानी ना मानने वालों का, इसी तरह से यही बदला है जो उनको मिलना चाहिए। फ़इन इंतहौ फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, फ़इन इंतहौ, बस अगर वो बाज़ आ जाएँ अपने ज़ुल्म व सितम से, इस्लाम की दुश्मनी छोड़ दें, तुम्हें मारना, तुम्हें कत्ल, तुम्हारी जो तुम्हारे ख़िलाफ़ जो उन्होंने महाज बना रखा है सारा, अगर ये सारा इससे बाज आ जाएँ, तुम्हें इजाज़त दे दें, तो फिर, और दूसरा माना कि वो ईमान ले आएँ, अपने इस रवैये को छोड़ दें, शिर्क के रवैये को, अल्लाह और उसके रसूल की दुश्मनी को, और ईमान ले आएँ। फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, तो बस बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बख्शने वाला और माफ़ करने वाला है। वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितना वयकून अद्दीन फ़इन इंतहौ फ़ला उद्वाना इल्ला अला ज़ालिमीन वक़ातिलूहुम, और तुम सब क़िताल करो इनसे, उनसे जंग करो, यहाँ तक कि ला तकून फितना बाकी न रहे। और फितना, इससे पहले इसकी डेफिनेशन गुजर चुकी है, अल्लाह के दीन से लोगों को ज़बरदस्ती बाज करने का कोई भी रवैया इंसानों के दरमियान मौजूद हो, उसको ख़त्म करने के लिए क़िताल की इजाज़त है। उस वक़्त आप क़िताल करें उनसे जब तक कि फितना बाकी न रहे। वयकून अद्दीन लिल्लाह, और दीन हो जाए सारे का सारा अल्लाह के लिए। दीन का मतलब कि पूरा आपका जो ज़िंदगी का निज़ाम है, जो सिस्टम ऑफ लाइफ है, ये सारा अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक हो जाए, और दीन अल्लाह के लिए हो जाए जो आपका मकसद बेसत है। हुज़ूर अलैहि सलातु वस्सलाम को दुनिया में भेजने का मकसद कुरान करीम में तीन जगहों पर इरशाद हुआ है, आगे वो आयात आएँगी, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीन अल-हक लियुज़हिरहु अला अल-दीन, अल्लाह ने आपको हिदायत के साथ, दीन हक के साथ इसलिए दुनिया में भेजा ताकि आप अल्लाह के दीन को दुनिया में गालिब कर दें। और ये अगरचे बात मुशरिकों को, काफिरों को नापसंद हो, फिर भी ये बात हो के रहनी है, अल्लाह के कलमे को बुलंद हो के रहना है। तो यहाँ पे अल्लाह ने फरमाया कि ये क़िताल उनके साथ जारी रहेगा यहाँ तक कि दीन अल्लाह के लिए हो जाए। फ़इन इंतहौ, अगर वो बाज आ जाएँ अपने इस रवैये से, अपने ज़ुल्म को छोड़ दें या ईमान ले आएँ, फ़ला उद्वाना, कोई उद्वान यानी ज़्यादती नहीं है, इल्ला मगर अला ज़ालिमीन, ज़ालिमों पर। ज़्यादती का मामला, ज़ुल्म का मामला जब होगा तो फिर उनसे बदला लिया जाएगा, लेकिन अगर वो ज़्यादती और ज़ुल्म को छोड़ दें तो फिर उनके साथ तआरुज़ करने की ज़रूरत नहीं है, फिर उनको इजाज़त है जहाँ जा के मर्ज़ी रहें। लेकिन फिर ये इजाज़त नहीं है कि अल्लाह के कानून को चैलेंज करें, बैतुल्ला अपने कब्ज़े में रखें, मुसलमानों को उसकी तवाफ़ की इजाज़त ना दें, ये नहीं हो सकता। हाँ, अगर वो बाज़ आ जाएँ, तुम्हें बैतुल्ला तुम्हारे हवाले कर दें और फिर जिस तरह की ज़िंदगी गुजारना चाहें वो उनका अपना पर्सनल मामला है, दुनिया में उनको इजाज़त है वो ज़िंदगी गुजारने की, लेकिन आखिरत में फिर अल्लाह ताला उनका हिसाब करेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि मुझे और आपको कुरान करीम की इन आयात को समझने और इन पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए।